तो दोस्तों क्या आपका भी एंड्रॉइड फोन के अंदर साउंड पे दिक्कत हो रहा है? जब आप ईयरफोन को कनेक्ट कर रहे हो उस टाइम आपका जो कि एक पे साउंड ज्यादा हो रहा है, एक पे आपका कम हो रहा है, ऐसा करके आपका दिक्कत देखने को मिलता है आपके एंड्रॉइड फोन के अंदर। और तो ये वाला प्रॉब्लम क्यों देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो कि चैनल वॉल्यूम बैलेंस, इसको आपको जो कि मिडिल पे रखना होगा, तभी जाके आपका जो कि आपका ईयरफोन का जो कि दोनों साउंड एकदम इक्वल हो जाएगा, जो कि दोनों स्पीकर का साउंड एकदम सेम हो जाएगा। लेकिन सेटिंग्स कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा? सेटिंग्स आपको देखने को मिलेगा, बट उससे पहले वीडियो को एक पैर सेलेक्ट कर दो। लेके बाद आपको जो करना होगा, आपका मोबाइल का जो सेटिंग्स है आपको ओपन कर लेना होगा। यहाँ पर सेटिंग्स को ओपन करते आपका एसएनडीएस जो कि आ जाएगा, देख सकते हो एसएनडीएस आ जाएगा। आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की साइड जाना होगा, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा जो कि यहाँ पर सिस्टम एंड अपडेट्स, आपको सिस्टम एंड अपडेट्स पे क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही यहाँ पे आपका एसएनडीएस आ जाएगा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे की साइड जाना होगा, जहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एसेसिबिलिटी। आपको एसेसिबिलिटी पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पे आपको ऊपर की साइड देखने को मिल जाएगा जो कि यहाँ पर विजन के साइड में आपको हेयरिंग वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। हेयरिंग पे क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही यहाँ पे आपको जो कि चैनल वॉल्यूम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, उसको आप एडजस्टमेंट कर लेना होगा। बाकी बात, आपको कोई प्रोडक्ट परचेस करना है तो टैग प्रोडक्ट पे आपको देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा मेरे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, वहाँ पर क्लिक करके भी कोई भी प्रोडक्ट को परचेस कर सकते हो, जाके कर लो। और तो अभी के लिए वीडियो को एक पैर सेलेक्ट, लाइक से चैनल को सब्सक्राइब कर लो।